फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है नॉइज फ्रीजिंग वीडियो में। देख सकते हो मैं किससे कर रही हूँ नॉइज फ्रीजिंग वीडियो आज लिए। देख सकते हो मेरा लुक, आप लोग देखिएगा ज़रूर। ये देख सकते हो मेरी नथिया कैसी लग रही है आप लोग को, आल्पिन वाली नथिया। और ये देखिए कितनी अच्छी लग रही है ना, ये मुझे बहुत अच्छी लग रही है। आप लोग को कैसी लग रही है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। देख सकते हो मैं नॉइज फ्रीजिंग कर रही हूँ, आप लोग ज़रूर देखिएगा मेरी वीडियो में। आप लोग प्यार नहीं देते हो ना शॉर्ट वीडियो में ना ब्लॉग वीडियो में, ऐसा क्यों? देख सकते हो मैं नॉइज फ्रीजिंग कर रही हूँ, आप लोग ज़रूर देखिएगा। ये देखिए, देख सकते हो। अब चलिए इधर वाला करके दिखाते हैं। देखिए अब आप लोग को इधर दिखा देते हैं। चलिए थोड़ा नाक को साफ कर लेते हैं ऐसे ब्रश मार के। देख सकते हो आप लोग। अब इससे करते हैं दोनों उंगली से। कैसी लग रही है मेरी वीडियो? देख सकते हो ये मेरी नथिया नीचे आ गई और इसको ऐसे नॉइज फ्रीजिंग करते हैं। कैसी लग रही है आप लोग को मेरी वीडियो ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। चलिए फिर आज देखिए इससे करते हैं हम। ये क्या है आप लोग ज़रूर देखिएगा, इससे हम नॉइज फ्रीजिंग करते हैं। देख सकते हो। आप लोग को मेरी वीडियो कैसी लगती है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। आप लोग बताते नहीं हो अच्छी लगती है या बुरी लगती है, आप लोग ज़रूर बताइएगा। चैनल पे नए हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देख सकते हो। इसे साफ कर लेते थोड़ा, बहुत गंदा हो गया मेरा नॉइज। वीडियो अच्छी लगी लाइक शेयर कमेंट जरूर करना। बाय बाय। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना प्लीज़। बाय बाय।